अस्सलामुअलैकुम। होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज हम लोग बनाने जा रहे हैं ज़र्दा। तो चल देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हम लोगों ने एक पतीले में पानी डाल दिए। हमने ले लिए थे सेला चावल, उनको हम लोगों ने भिगो के रख दिया था। 1 घंटे के लिए भिगोया है। ये आधा किलो चावल लिए हैं हमने। अब इसे पानी में डाल रहे हैं और बॉईल कर लेंगे। अब इसमें चम्मच हिला देंगे और बॉईल करने के लिए रख देंगे। तो चावल बॉईल हो गए हैं। अब हम इन्हें निचोड़ लेंगे। तो चलते हैं दूसरे स्टेप की तरफ। तकरीबन हम लोग 1/2 कप ऑयल डाल देंगे। ऑयल को हल्का गरम कर लेंगे। जैसे ही ऑयल हल्का गरम हो जाए इसमें डाल देंगे 4 से 5 इलायची के दाने। अब डाल देंगे 1 कप ड्राई फ्रूट्स का, जो भी आपके पास मौजूद है आप वो डाल सकते हैं। तकरीबन 1 मिनट के लिए इन्हें रोस्ट कर लेंगे। 1 मिनट रोस्ट करने के बाद अब इसमें हम लोग डाल देंगे 1 कप दूध का। अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे 1.5 कप चीनी का। हम थोड़ी लाइट चीनी पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे और इसका शीरा बना लेंगे। शीरा यहाँ पे तैयार हो गया। चूल्हों को बिल्कुल आहिस्ता कर लेंगे। जो चावल हम लोगों ने बॉईल किए थे उसमें से हम लोग 4 कप निकाल लेंगे। इस तरीके से 4 कप हम लोगों ने निकाल लिए। एक में हम डाल देंगे रेड फूड कलर, इस तरीके से डाल देंगे। उसके बाद दूसरे में डाल देंगे ऑरेंज फूड कलर। एक में डाल देंगे ग्रीन फूड कलर। उसके बाद लास्ट में डाल देंगे येलो फूड कलर। इन्हीं बाउल में मिक्स कर लेंगे। और बाकी के चावल शीरे में डाल देंगे। अब अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि जितने भी चावल है इसमें शीरा अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। तो सारे चावल अच्छी तरीके से मिक्स हो गए हैं। जिन चावलों में हम लोगों ने फूड कलर डाला था उनको भी हम लोगों ने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिए। अब एक एक करके इस तरीके से डाल देंगे चावलों पे। सबसे पहले ऑरेंज डालेंगे, उसके बाद ग्रीन डाल रहे हैं, उसके बाद हम डाल रहे हैं रेड, उसके बाद येलो डाल देंगे। अब 5 से 7 मिनट के लिए दम लगा देंगे। 7 मिनट के बाद चेक करते हैं चावलों को। तो माशाल्लाह से यहाँ पे बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब अच्छे तरीके से सारे चावलों को मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करने के बाद इसकी फाइनल लुक बताते हैं आपको। तो मज़ेदार सा ज़र्दा हो गया रेडी। ये बहुत ही इजी और बहुत ही आसानी से तैयार हो जाता है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चों का ये मोस्ट फेवरेट होता है। होप आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मेरी वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। अल्लाह हाफिज़।